हाय गाइस, होप यू आर डूइंग गुड। आज के समय में बाल झड़ना एक बहुत ही आम समस्या है। फिर चाहे वो मेल हो या फीमेल, आजकल उम्र से पहले ही बाल झड़ने लगते हैं, जिससे हमारी ब्यूटी खराब होने लगती है। आमतौर पर बालों का टूटना या झड़ना एक बहुत ही कॉमन डिसऑर्डर है, जो कि खराब जीवन शैली या इम्प्रॉपर डाइट की वजह से भी हो सकता है। आज के समय में अधिकांश लोग इस समस्या से प्रभावित हैं। सिर्फ यही नहीं, अधिक तनाव, शरीर में पोषक तत्वों की कमी, रूसी, थायराइड जैसी बीमारियों की वजह से भी समस्या उत्पन्न हो सकती है। आजकल लोगों को बालों में हेयर डाई, कलर और ब्लीच करने की आदत है, जिससे बाल टूटने लगते हैं। मेनोपॉज के दौरान महिलाओं में हार्मोनल इम्बैलेंस भी होता है, जिसकी वजह से वो समस्या का सामना करती हैं। कुछ लोगों के साथ तो ऐसी समस्या है कि उनके बाल एक बार टूटना चालू होते हैं तो फिर वो ठीक ही नहीं होते। बाल टूटने के अलग अलग कारण हो सकते हैं, जैसे कि धूल मिट्टी, पोल्यूशन या फिर हेरिडिटरी। ऐसा माना जाता है कि बड़ी उम्र में ही बाल टूटते हैं, मगर यह सही नहीं है। लाइफ की किसी भी स्टेज पर बाल टूटना चालू हो सकते हैं, फिर चाहे वो टीनेज ही क्यों ना हो। हमारे सिर में 1 लाख बालों के अलग अलग स्ट्रैंड्स होते हैं। यदि हमारे सिर में 1 लाख बालों के अलग अलग स्ट्रैंड्स हैं, तो उसमें से 100 बाल टूटना एक आम बात है। मगर यदि वो संख्या 500 से 1000 हो जाए तो उसे सीरियस हेयरफॉल इशू कहा जाएगा। बालों से संबंधित परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए एक तेल बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है, जो कि हमारे बालों को पोषण देता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही प्रोडक्ट से इंट्रोड्यूस करूंगी, जिससे आपकी सभी बालों की प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती हैं। प्रोडक्ट का नाम है केश योग हर्बल हेयर ट्रीटमेंट, जो कि हेयर ऑयल और हेयर वॉश का 100% आयुर्वेदिक कॉम्बो पैक है। केश योग हर्बल हेयर ऑयल नेचुरल हर्बल इंग्रेडिएंट से बना है, जिससे बालों का झड़ना और बालों में रूसी कई हद तक कम हो सकते हैं। इसमें मौजूद शिकाकाई आपके स्कैल्प में अतिरिक्त सीबम के उत्पादन को कम करती है और आपके बालों की हेयर ग्रोथ में हेल्प करती है। केश योग हर्बल हेयर ऑयल बालों के साथ साथ स्कैल्प को भी स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करता है। एक्सपर्ट्स के अनुसार डेली रूटीन में स्ट्रेस और टेंशन की वजह से हमारे बालों की क्वालिटी कमज़ोर हो गई है, जिससे लोग गंजेपन का शिकार होने लगे हैं। केश योग हर्बल हेयर ऑयल एक ऐसा आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है जिसमें किसी भी हार्मफुल केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इस तेल में जटामांसी, भृंगराज, त्रिफला, नीम की पत्तियों जैसी जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया गया है। जिन जड़ी बूटियों की हम बात कर रहे हैं, उनकी 150 से भी ज़्यादा पेटेंट्स बड़ी बड़ी कंपनियों ने ले रखे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि ये प्रोडक्ट कितना दमदार होगा। सो लेट अस नो अबाउट दीज अमेजिंग हर्ब्स। पहला है आंवला। आंवला में एंटीऑक्सीडेंट्स, फॉस्फोरस और आयरन होता है, जिससे हमारे बाल मजबूत होते हैं। नीम में वंडर हर्ब्स होते हैं, जो कि एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी के होते हैं। इसकी वजह से हमारा स्कैल्प काफ़ी हेल्दी रहता है। यदि आप डैंड्रफ की समस्या से परेशान हैं, तो इस तेल में मौजूद जड़ी बूटी भृंगराज आपके हेयरफॉल को और आपके बालों की रूसी को भी कम करने में मददगार साबित हो सकता है। त्रिफला में मौजूद अमेजिंग 3 हर्ब्स के कॉम्बिनेशन से आपके बालों की नेचुरल कलर इम्प्रूव हो सकती है, जो कि एक बहुत ही अमेजिंग टॉनिक साबित हो सकता है। कोकोनट ऑयल एक नेचुरल सैचुरेटेड फैट है, जिसकी मदद से हमारे स्कैल्प की इचिंग और बर्निंग सेंसेशन नॉर्मल हो सकती है। जटामांसी आपके बालों को स्मूथ, सिल्की और हेल्दी बनाता है, जिससे आपके बाल लंबे और घने होते हैं। यह आपके बालों की लगभग हर प्रॉब्लम का सल्यूशन है। इसमें मौजूद शिकाकाई आपके स्कैल्प में अतिरिक्त सीबम के उत्पादन को कम करती है और आपके बालों की हेयर ग्रोथ में हेल्प करती है। केश योग हर्बल हेयर ऑयल किसी भी उम्र के लोगों के लिए यूज़फुल है। यदि आप बालों की किसी भी प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, जैसे डैंड्रफ, प्रीमेच्योर ग्रेइंग, हेयर लॉस या लेस हेयर ग्रोथ, तो ये प्रोडक्ट आपके लिए बहुत ही मददगार साबित होगा। ट्रस्ट मी, रोज़ रात को केश योग हर्बल हेयर ऑयल आपके स्कैल्प में मसाज करिए और नेक्स्ट डे सुबह उसके हेयर वॉश से आपके हेड को वॉश कीजिए। आपके बाल घने, लंबे, खूबसूरत हो जाएंगे। ये हेयर ऑयल आपको किसी भी तरीके के साइड इफ़ेक्ट्स नहीं देता। इनफैक्ट इसकी यूनिक कॉम्बिनेशन ऑफ हर्ब्स से आपके स्कैल्प पर मल्टीटास्किंग होती है। यदि आप रेगुलरली इस ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, तो आपके ग्रे या वाइट हेयर भी ब्लैक होने लगते हैं। यदि आप भी सर्च कर रहे हैं अपने बालों के लिए एक सूटेबल ऑयल, सो यू कैन श्योरली गो विथ केश योग हर्बल हेयर ऑयल। हेलो गाइस, आज मैं आपको इंट्रोड्यूस करने वाली हूँ एक बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट से। प्रोडक्ट का नाम है केश योग हर्बल हेयर ऑयल।